हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ईशान, चैनल का होस्ट और आपका दोस्त। स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे चैनल साइको ट्यूब पर। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताने जा रहे हैं 10 अननोन फैक्ट्स के बारे में। सो लेट्स स्टार्ट। फैक्ट नंबर 10 फ्रेंड्स, डू यू नो द टाइपराइटर इज द लॉन्गेस्ट वर्ड ऑफ इंग्लिश मेड यूजिंग वन रो ऑफ वर्ड्स ओनली। मतलब कि टाइपराइटर ही एक ऐसा लॉन्गेस्ट शब्द है इंग्लिश का जो कि सिर्फ वन रो ऑफ वर्ड से बना हुआ है। आप अपने कीबोर्ड को ध्यान से देखिए, उसमें टाइपराइटर वर्ड टाइप करिए, आप देखेंगे सिर्फ वन रो ही आपको यूज करना ही पड़ेगा। फैक्ट नंबर 9 फ्रेंड्स, डू यू नो द चॉकलेट किल डॉग्स। मतलब कि चॉकलेट जो होता है उसमें थियोब्रोमीन नाम का एक ऐसा पदार्थ होता है जो कि डॉग को किल कर सकता है। फैक्ट नंबर 8 फ्रेंड्स, द वर्ड यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन सिक्स्थ सीक सेक्स सिक्स सीप सिक इज द टफेस्ट टंग ट्विस्टर इन दिस वर्ल्ड। मतलब कि ये वर्ड का सबसे टफेस्ट टंग ट्विस्टर है। फ्रेंड्स, आप इसे कितना भी दोहरा लीजिए, आप क्या करिए, वीडियो को पॉज करिए, इसे बार बार दोहराइए, फिर भी इसको आप ठीक से नहीं बोल पाओगे। फैक्ट नंबर 7 फ्रेंड्स, the word which you can see on your screen rhythm is the largest word of English without vowel। मतलब कि ये इंग्लिश का यही एक ऐसा वर्ड है जो बड़ा भी है और इसमें वॉवेल का कोई यूज है ही नहीं। फैक्ट नंबर 6 फ्रेंड्स, 11 करोड़ 11 लाख 11,111 इंटू 11 करोड़ 11 लाख 11,111 का सॉल्यूशन। फ्रेंड्स, क्या आप जानते हो फ्रेंड्स, इसका सॉल्यूशन जो है ना वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। फ्रेंड्स, यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन 1 2 3 4 5 6 7 8 9 8 7 6 5 4 3 2 1। मतलब यही एक ऐसा प्रॉब्लम है जिसका सॉल्यूशन इतना इंटरेस्टिंग है पूरे मैथ में। फैक्ट नंबर 5 फ्रेंड्स, क्या आप जानते हो कि हनी इज़ द ओनली प्रोडक्ट ऑन द अर्थ विच नेवर एक्सपायर। अगर हनी नेचुरल है तो वो कभी एक्सपायर होता ही नहीं है। फ्रेंड्स, क्या आप इस फैक्ट के बारे में जानते थे? अगर जानते थे तो कमेंट में ज़रूर बताएं। फैक्ट नंबर 4 फ्रेंड्स, हम में से हर पर्सन ये जानता है कि हर इंसान के फिंगरप्रिंट अलग होते हैं, पर आप जानते हैं कि फिंगरप्रिंट की तरह ही टंग प्रिंट भी हर इंसान का अलग होता है। वाह, व्हाट अ अमेजिंग फैक्ट। फैक्ट नंबर 3 फ्रेंड्स, अगर आपसे पूछा जाए कि वर्ल्ड में सबसे पहले किस चीज़ का इन्वेंशन हुआ था, मैचस्टिक का या फिर लाइटर का, तो फ्रेंड्स आप में से 95 से लेकर 98% पीपल का जवाब मैचस्टिक होगा। पर फ्रेंड्स ये गलत है। फ्रेंड्स, इसका जो सही जवाब है वो है लाइटर। फ्रेंड्स, आप जो अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हो ना, ये वर्ल्ड का फर्स्ट इन्वेंटेड लाइटर है। फ्रेंड्स, लाइटर को सबसे पहले इन्वेंट किया गया, उसके बाद जो है मैजेस्टिक इन्वेंट किया गया। फैक्ट नंबर 2 फ्रेंड्स, प्लेसेस के नाम तो आप में से कई लोगों ने सुने होंगे, पर क्या आप जानते हो कि न्यूजीलैंड में एक ऐसी जगह है जिसका नाम 85 वर्ड से बना हुआ है। वाह, व्हाट एन अमेजिंग फैक्ट। फैक्ट नंबर 1 फ्रेंड्स, क्या आप जानते हो कि ये रेलवे ट्रैक पर जो पत्थर होते हैं इसका क्या काम होता है? तो फ्रेंड्स, इसका जो जवाब है बहुत सिंपल है। ये जो है ये स्लीपर्स को मेंटेन करने के लिए लगाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आप पूछेंगे कि ये स्लीपर्स होते क्या हैं? तो फ्रेंड्स, ये जो स्लीपर्स होते हैं, ये जो ट्रैक होते हैं उनको स्टेबल बनाए रखता है। तो फ्रेंड्स, आप समझ जो जैसा आप समझते हैं कि रेलवे ट्रैक को बिछाने के लिए एक नॉर्मल सी ऐसे क्या किया गया, पत्थर डाला गया, उसके ऊपर से ट्रैक बिछाई दी गई, तो ये गलत है। फ्रेंड्स, एक रेलवे ट्रैक को बिछाने में ना बहुत ही लंबा चौड़ा प्रोसेस आता है। फ्रेंड्स, जैसा आप देख पा रहे हो, तो देखिए, जब पहले ज़मीन थी, जब ज़मीन के ऊपर जो है ना फ्रेंड्स, सब ग्रेड मतलब एक मोटी चादर डाली गई, लेयर डाली गई मिट्टी की। फ्रेंड्स, मिट्टी की अराउंड ½ मीटर वो लेयर डाली जाती है, और फ्रेंड उसके ऊपर जो है वो ब्लैंकेट होता है। देखिए, लिखा हुआ है ब्लैंकेट। और फ्रेंड्स, वो ब्लैंकेट किस चीज़ का होता है? वो होता है जैसे बालू जो देखते हैं ना, वो बालू का बना हुआ होता है। तो फ्रेंड्स, उसके ऊपर जो ये स्लीपर, जो पोल जैसी चीज़ें आप देखते हो ना अपने ट्रैक पे, वो स्लीपर्स होते हैं। अब
वो जो है वो उनके ऊपर बिछाए जाते हैं। उसके बाद ट्रैक लगाया जाता है। तो फ्रेंड्स उसके बाद जो है वो पत्थर डाली जाती है, जिससे कि ट्रेन आसानी से चल सके कोई डिस्टर्बेंस के बिना। थैंक्स। तो फ्रेंड्स आखिरी में आप सबसे बस इतना ही चाहूंगा कि अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल साइको ट्यूब को, ऐसे ही मजेदार फैक्ट रिलेटेड वीडियोस को देखने के